This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Nazreen program Live Wire Business Today mein main hoon aapka mezban Dr. Athar Ahmed. پروگرام شروع کرنے سے پہلے تو میں اس بات کا اعتراف کروں گا کہ علی ناصر جتنی مہارت تو مجھ میں نہیں ہے لیکن کوشش کروں گا آج اپنی مصروفیت کی وجہ سے علی ناصر نہیں آ سکے جس کی وجہ سے یہ ذمہ داری آج میرے کندھوں پر پڑی ہے کہ یہ پروگرام میں ہوسٹ کروں آج تو کوشش کروں گا گو کہ اس بات کا پہلے میں اعتراف کر چکا ہوں کہ وہ کوالٹی میں نہیں دے پاؤں گا لیکن بہرحال انشاءاللہ آج کے ہم اکانومی پر بات کریں گے آج کی اگر ہم سراؤنڈنگ پر نظر ڈالتے ہیں تو کچھ گرما گرم خبریں ہماری تو جیسے یہ ہیں کہ اخبار کہہ رہا ہے کہ ڈالر کی پوزیشن اب کچھ دو مہینے کے اتار چڑھاؤ کے بعد کچھ تھوڑی سی مستحکم ہوتی نظر آ رہی ہے اور اگر ہم سب سے پہلے اپنے گھر سے بات شروع کریں تو پاکستان کی معیشت میں گو کہ آج کل تو ایک بڑا پازیٹیو ٹرینڈ چلا ہے کہ انٹرنیشنل ریٹنگ ایجنسیز پاکستان کو جو مقام دے رہی ہیں تو وہ الحمدللہ میں یہ تو دعویٰ نہیں کر رہا کہ بہت اچھا اور سب سے اچھا لیکن اتنا ضرور دعویٰ کر رہا ہوں کہ اچھائی کی طرف ہمارے قدم بڑھنے شروع ہو گئے ہیں اب یہ اور بات ہے کہ اچھائی کی طرف بڑھتے ہوئے قدم کی رفتار کو ہم نے تھوڑا سا تیز کرنا ہوگا اس لیے کہ ہمیں جس طرح سے کہا جاتا ہے کہ دنیا کے ساتھ چلنا چاہیے تو دنیا کے ساتھ اگر چلنا چاہیے تو دنیا کے ساتھ چلنے کے لیے چلنا نہیں دوڑنا پڑتا ہے اس لیے کہ دنیا بڑی تیز رفتاری کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے اور اس تیز رفتاری کا مقابلہ تیز رفتاری سے ہی کیا جا سکتا ہے اور ہمارے پاس کچھ تھوڑی سی یہ کاروباری سیکٹر میں اور اگر ہم بات کریں اور اسٹاک مارکیٹ کی بات کریں تو ہمیں ایک چیز یہ نظر آتی ہے کہ کافی ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہم جن سے بچ سکتے ہیں کہ اب جیسے مارچ کا مہینہ آدھے سے اوپر ہو چکا ہے اس کا مطلب ہے کہ اب ہماری ساری تجارتی انجمنیں بجٹ پروپوزلز پر لگی ہوئی ہیں اور کچھ تو اس میں بھی آپس میں بھی بٹوارہ ہو گیا ہے کہ کچھ کہتے ہیں کہ بجٹ پروپوزلز دینے چاہیے کچھ کہتے ہیں کہ نہیں دینا چاہیے اس لیے کہ پچھلی مرتبہ کئی برسوں سے جو دیتے چلے آئے ہیں اس کا کیا خاطر خواہ نتیجہ نکلا وہ ہم نے بجٹ تجاویزات دیں اور بجٹ تجاویزات پہ عمل درآمد نہیں کیا گیا خالی ردی کی ٹوکری میں ڈالا گیا تو بقول ان کے کہ کوئی حیثیت نہیں ہے تو پھر ہمیں اس ایکسرسائز سے فائدہ کیا لیکن ان کے جو دوسرے لوگ ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ دینا تو ہمارا کام ہے اگر حکومت نہیں مانتی ہے تو وہ غلط کرتی ہے ہم کہیں ایسے نہ ہو کہ کل کو فائر بیگ ہمارے اوپر ہو جائے کہ آپ نے کیا کیا ہم نے اپنا کام کر دیا لیکن وہ انہوں نے بات نہیں مانی تو یہ بہرحال اس طرح سے جو کھیل جاری ہے وہ اپنی جگہ لیکن اوور آل ڈسپائٹ آف آل ہرڈلز اپ اینڈ ڈاؤن معیشت مستحکم ہو رہی ہے یہ بات تو بلا شبہ ہمیں ماننا پڑے گا کہ جس میں ہم ڈسپائٹ آف آل آڈز کہ ہم مخالفت بھی کرتے ہیں لیکن اکانومی کی موومنٹ آگے کی طرف ہے ریسنٹلی پرائم منسٹر کراچی کے دورے پر آئے اور کراچی کے دورے پر آئے اور گوادر بھی گئے اور یہ دورہ ان کا سوائے ایک تقریب جو ہندو کمیونٹی کی دیوالی کی تقریب تھی اس کے علاوہ پرائم منسٹر کی کراچی میں ساری مصروفیات گوادر میں ساری مصروفیات تجارتی نوعیت کی تھیں تجارتی نوعیت کی ملاقاتوں میں پرائم منسٹر نے سارے ٹریڈ لیڈران سے ملاقات کی ان کی تجاویزات سنی اور ان کو یقین دہانی کرائی کہ ان کی تجاویزات پر غور کیا جائے گا اور اس پہ عمل کی کوشش کی جائے گی اور اگر دیکھا جائے تو پچھلے اگر ہم کوئی چھ مہینے آٹھ مہینے پہ پاکستان کی اکانومی پر نظر ڈالیں تو یہ بات تو ایک کامن آدمی کو بھی سمجھ آتی ہے کہ گورنمنٹ نے تھوڑی سی تجارتی برادری کی بات سنی ہے اب اس میں ہم تجارتی برادری تجارتی لیڈران کی تعریف کریں یا ہم حکومت کی تعریف کریں بہرحال بحیثیت پاکستانی ہم تو یہ کہیں گے کہ چاہے ان کا کام اچھا ہو چاہے ان کا کام اچھا ہو الٹیمیٹلی پاکستان کا کام تو اچھا ہو رہا ہے چاہے ان کے ہاتھوں ہو چاہے ان کے ہاتھوں ہو تو ہماری فوکس ہماری نظر تو ہونی چاہیے پاکستان کی اکانومی اور اس میں پازیٹیو ٹرینڈز پر کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وفاق امین تجارت و صنعت جو ایک اپیکس باڈی ہے تجارتی کمیٹی کی یہ بڑی فعال نظر آ رہی ہے اور یہ بڑی فعال نہ صرف فعال نظر آ رہی ہے بلکہ اپنے تجاویزات پہ عمل درآمد کروا بھی رہی ہے حکومت سے تو اگر ہم اس کارکردگی پر نظر ڈالیں تو پھر ہمیں یہ حکومت کی بات سمجھ میں آ جاتی ہے
कि आप अपने तौर पर अपना काम तो करें, अगर 10 बातें आपने कही हैं उसमें से 5 नहीं मानी गई हैं तो वही वाली बात है जिस तरह से कहा जाता है कि आधा भरा हुआ ग्लास देखो, आधा खाली ग्लास ना देखो। तो अगर 5 तजावीज़ मान ली गई हैं तो इसका मतलब आधी बेहतरी तो हो गई है ना, बाकी आधी की भी आप कोशिश करते रहें। और जब आपने देख लिया कि 10 में से 5 मानी जाती हैं तो आइंदा साल 20 तजावीज़ ताकि 10 मान ली जाएँ आपकी। तो ये काम करवाने का भी ढंग आना चाहिए और काम करवाने का गुर भी आना चाहिए कि काम करने से पहले, तजावीज़ देने से पहले अपने तौर पर ये फैसला कर लें कि ये मानी नहीं जाएंगी, अपने तौर पर ये फैसला कर लें कि हमारी बात तो कोई सुनता नहीं है। मतलब अगर हम हर चीज़ की नेगेटिव सोच पहले रखेंगे तो फिर जो होगा वो तो फिर सबको मालूम है कि काम करने वाला भी पहले से ही ये कहेगा कि आपने तो खुद ही तवक्को नहीं रखी है कि मुझसे काम हो, तो फिर आप तो तैयार बैठे हुए कि काम नहीं होगा तो फिर मैं भी नहीं करता, मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है काम करने की। तो ये पॉजिटिव ट्रेंड जो हमारा आ रहा है इसकी एक वजह नज़र आती है हमें, एक वजह जो नज़र आती है वो ये है कि इस मर्तबा क़यादत फाल और एक्टिव है और बेगर्जी से काम करना चाह रही है। बेगर्जी से काम करने का मतलब ये है कि उनको कोई अपने कारोबार को प्रमोट करने का मफाद नहीं है, उनको पाकिस्तान को प्रमोट करने का वो चाहते हैं कि हमसे पाकिस्तान प्रमोट हो। तो यही चीज़ अगर हमारे पास एक कॉमन आदमी तक पहुंच जाए और वो हर चीज़ को ओन करे, जिस तरह से मुहिम चलती है कि आई ओन कराची, आई ओन पाकिस्तान की मुहिम होनी चाहिए, ठीक है फाइन, आई ओन कराची भी होनी चाहिए। इसी तरह से जैसे कहते हैं ना कि नेकी तो सबसे पहले अपने घर से शुरू होती है, तो अगर हम अपने शहर को ओन करेंगे तो फिर इसके बाद आगे बढ़ के अपने मुल्क की बात करेंगे। और जब मुल्क की बात होती है तो बेशुमार सेक्टर्स होते हैं और इन बेशुमार सेक्टर्स में हम हर शख्स की एक्सपर्टीज़ नहीं होती, तो हर एक की एक्सपर्टीज़ लिमिटेड एक शोबे तक महदूद रहती है। तो उस शोबे तक महदूद जब होती है तो उसमें अपना काम वो बेहतर से बेहतर करें और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें। अब हमें अगर देखना है कि पाकिस्तान की आबादी जिस तरह से आज हम देख रहे हैं स्टॉक मार्केट भी पाकिस्तान में इतनी बड़ी है, तो ये क्यों बड़ी है? इसलिए कि कुछ बेहतर काम हो रहा है, लोगों का एतमाद बैठ रहा है, तभी तो बढ़ रही है। तो अब अगर हम ये देखें कि आज की यंग जनरेशन, पाकिस्तान तो बहुत खुशकिस्मत तरीन मुल्क है कि 60% आबादी 30 साल से कम है। इसका मतलब है कि पाकिस्तान इज़ अ कंट्री ऑफ यूथ, और यूथ वो है जो आगे हमारे मुल्क की भागदौड़ को संभालना है, और यूथ में डायनेमिज्म है। अब सिर्फ ये हमारी जनरेशन का काम है कि देखें यूथ जो है वो एक मोम की मानिंद होती है कि उसको आप जो शेप देंगे वो शेप वो पकड़ेगा। तो यूथ को अगर हम पहले ही इल्ज़ाम देना शुरू कर दें, जिस तरह मैं अभी सारे अपनी बातचीत में ये कह रहा हूँ कि हमें थोड़ा सा अपनी सोच को मजबूत करना पड़ेगा, मनफी सोच को हमें ज़रा ख़त्म करना पड़ेगा ताकि हम इनक्रेज करें। और अगर 1 लाख की यूथ को अगर हम मोटिवेट करें तो 1 लाख में से 60-70-80 हज़ार तो ऐसे निकलेंगे जो कुछ करके दिखाएंगे। और हमारे पास रीसेंट ट्रेंड अगर हम देखें तो मैं किसी एक कंपनी का नाम तो नहीं लूँगा यहाँ पर, लेकिन बहुत सारे कारोबार पाकिस्तान में ऐसे हैं कि वो नौजवानों ने करके उसको आगे बढ़ाया है। और ये बात को यकीन नहीं आती कि ये इतनी गहरी नज़र रखते हैं हमारी सोसाइटी पे और सोसाइटी के मसाइल पर, और उनके हल की तजावीज़ात भी पेश कर रहे हैं कि एक कॉमन से एक प्रॉब्लम है कि हर घर के प्रॉब्लम है। हम समझते हैं कि ये प्रॉब्लम मेरा है, मैं अपने घर के प्रॉब्लम को दूसरों के साथ क्यों शेयर करूँ, क्यों बताऊँ, ये मेरा अपना ज़ाती मामला है। लेकिन ये मेरा नहीं, ये हर शख्स का ज़ाती मामला है कि आजकल नौजवान में एक चीज़ जो बेहतरी आई है वो ये नज़र आ रही है कि डिग्निटी ऑफ लेबर नौजवान अब रियलाइज़ कर चुका है। बाहर के मुल्कों में जाकर तो हम हर छोटा मोटा काम करते हैं और यहाँ आके हम लेबर पे एतराज़ करते हैं कि ये छोटा काम है, ये मैं नहीं करूँगा, ये मैं नहीं करूँगा। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह एक ट्रेंड ये चला है कि नौजवानों में डिग्निटी ऑफ लेबर आई है और अब वो किसी बात में पीछे नहीं हटते कि अब तो सो मच सो यहाँ तक हो गया है कि जिस तरह से हम देख रहे हैं, बगैर नाम लिए मैं कह रहा हूँ कि अब प्राइवेट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम आ गया है,
प्राइवेट टैक्सी सिस्टम आ गया, बगैर किसी गाड़ी बगैर किसी वैगन को ओन किए सबसे बड़ी ट्रांसपोर्ट कंपनी आ गई है। आपके फ़ोन में ऐप्स डाले, 5 मिनट में आपके घर की गेट पर आपके दफ्तर की गेट पर गाड़ी मौजूद रहती है, बेहतरीन गाड़ी मौजूद रहती है, बेहतरीन पढ़ा लिखा उसमें गाड़ी चलाने वाला रहता है। मैं तो लफ्ज़ ड्राइवर भी इस्तेमाल नहीं करा, पढ़ा लिखा शख्स गाड़ी चलाने वाला रहता है और आपकी एक प्रेस्टीज होती है इसमें। और वो इस रेट्स पर हैं कि अब ये जो प्राइवेट जो कमर्शियल आपको जो रिक्शा टैक्सी नज़र आते हैं इनसे भी बहुत सस्ते हैं। तो अब ये किसने शुरू किया है? ये करने वाला कोई 70 साल का तजुर्बेकार शख्स नहीं था, ये भी एक नौजवान था। तो अब इसी तरह से जितने कारोबार बढ़ रहे हैं और वो जो बढ़ रहे हैं उन पर अगर आप गहरी नज़र डालें तो ये हमारे नौजवान ही हैं जिनके ये आइडिया क्रिएशन थे और उस आइडियाज़ को उन्होंने एग्जीक्यूट किया और एग्जीक्यूट करने के बाद हमारे सामने उसके नतायज मौजूद हैं। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह नौजवानों ने ऐसे भी काम शुरू किए हैं कि अगर मेरे आपके घर में अगर देखा जाए तो सुबह के वक्त सारे लोग काम पर निकल जाते हैं। घर की वो ख़वातीन जो हाउसवाइफ हैं या सिर्फ घर में ही रहती हैं, इसलिए कि आजकल तो अल्हम्दुलिल्लाह ख़वातीन भी बड़ी इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट करने में हैं और वो भी काम पर निकलती हैं बाहर, लेकिन जो घर में मौजूद हैं वो जो बाहर भी नहीं निकलती। अब घरेलू कामकाज तो बहुत कुछ होता है, तो अभी अगर एक इतवार का दिन अगर किसी को छुट्टी मिलती है और वो बाज़ार जाता है और वो बाज़ार जाकर काम करता है तो फिर वो अगले इतवार को ही जाएगा, इसलिए कि दरमियान में तो उसको खुद रास्ते में ही इतना टाइम लग जाता है आते जाते कि मगरब के भी बाद रात हो जाती है उसे घर पहुँचते हुए। तो ये तो खासतौर पर अर्बन एरियाज़ की मैं बात कर रहा हूँ, रूरल एरियाज़ में तो चलें दूसरी चीज़ होती है। तो वो किस वक्त बाज़ार जाएगा, किस वक्त घरेलू ज़रूरियात की चीज़ें लेकर आएगा, लेकिन आजकल ऑफिस में बैठे हुए काम के दौरान अपने मोबाइल फ़ोन से वो इतला कर दे तो आपके घर में सो मच सो कि घर की सब्ज़ी भी आपके घर पे पहुंच जाती है। एक अमाउंट आपने डिपॉजिट कर दिया और उसमें से डिडक्ट होता रहेगा, फिर वो जब इतना ख़त्म होने के करीब होगा तो वो रिफिल हो जाएगा। अब आपको ये भी फिक्र की ज़रूरत नहीं है कि घर में गोश्त सब्ज़ी भी आपके पास ऑनलाइन आ रही है। तो अब ये शॉपिंग तो हम बड़ी चीज़ों की सुनते थे कि अमेज़ोन से नाम शुरू हुआ और फिर दराज और बहुत कुछ बढ़ते बढ़ते हर घर में अब ऑनलाइन चीज़ें ज़रूर आ रही हैं, लेकिन ये फ़िल्टर डाउन होते होते अब इतनी सहूलत हो गई है कि इसमें अब हम जो चीज़ चाहें मामूली घर की जिसे FMCG कहते हैं फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, ये भी हमारे पास जो है अब ऑनलाइन सिस्टम आ गया है। तो हम बहरहाल अपने प्रोग्राम जारी रखेंगे, ये इस पर हम गुफ्तगु करेंगे कि और कारोबारी दुनिया में जो एडवांसमेंट आ रही है। यहाँ वक्त हुआ एक मुख्तसर से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन प्रोग्राम लाइव वायर बिजनेस टुडे में खुश आमदेद। हम अपनी बातचीत का सिलसिला वहीं से शुरू करेंगे जहाँ से हमारा सिलसिला मुनक़ते हुआ था, और इस सिलसिले में मैं फर्दर आपसे ये गुजारिश करना चाह रहा हूँ कि अगर ये ट्रेंड हम देख रहे हैं कि जिससे हम पॉजिटिव मूवमेंट हमारी जारी है, तो हमें चाहिए कि हम इनक्रेज करें, अपने नौजवानों को इनक्रेज करें, नौजवानों को मौके दें कि वो इस शोबे में आगे से आगे बढ़ते रहें और काम करते रहें। काम कोई भी हो, कोई काम छोटा नहीं होता, वो काम हर वो काम जो आपको आपकी मेहनत के सिले में हक हलाल की कमाई दे रहा हो उसकी इज्जत करनी चाहिए। कोई काम छोटा नहीं होता, कोई काम बड़ा नहीं होता, और अगर हम इस पर और इनक्रेज करें तो ये हम देखेंगे कि कारोबार शुरू किया, इससे रेवेन्यू जनरेट किया, इसलिए कि आज जितने भी बड़े कारोबारी लोग हैं ये कोई भी इतने बड़े नहीं थे पहले, तो और अपनी मेहनत से ही आगे बढ़े हैं। तो आज इस सिलसिले में और कारोबार की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानने के लिए आज हमारे साथ लाइन पर हैं जनाब मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब, नायब सदर फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। अस्सलाम वालेकुम इश्तियाक बेग साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू। इश्तियाक बेग साहब, टेकिंग मी ऑन द लाइन जी। इश्तियाक बेग साहब, अथर अहमद बोल रहा हूँ मैं, अथर अहमद बिजनेस प्लस से। इस वक्त आप लाइव ऑन एयर हैं। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि वज़ीर आज़म कराची तशरीफ़ लाए, आप लोगों का भी पूरा डेलीगेशन था, वज़ीर आज़म से आप लोगों ने मुलाकात की, तो इस सिलसिले में मैं चाहूँगा कि अपडेट दीजिए कि क्या आप लोगों की वज़ीर आज़म से बात हुई और आप लोगों का क्या इस पे रद्दमल रहा। अतर साहब, एक चीज़ मैं आपको बतलाऊँ कि बड़े लिमिटेड लोग इस वक्त जो
बड़े बड़े टॉप के बिजनेसमैन थे उनको बुलाया गया था, हार्डली कोई 15 या 20 टोटल पूरे कराची से बिजनेस कम्युनिटी के लोग थे, फेडरेशन से भी सदर ने भी शिरकत की और मैं भी इसमें शरीक था। ये ढाई घंटे तक ये मीटिंग चली है। इससे पहले एक मीटिंग जो हुई थी वो 3 साल पहले इसी गवर्नर हाउस में प्राइम मिनिस्टर साहब ने वो की थी, कंडक्ट की थी। उस वक्त कराची के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे और मैं भी उस मीटिंग में मौजूद था और हर बिजनेसमैन ये कह रहा था कि सर इन हालात में हमारे लिए काम करना मुश्किल है, जब कराची के अंदर कत्ल आम हो रहा है, हमें भत्ते की पर्चियाँ आ रही हैं डेली, फैक्ट्रीज के ऊपर मतलब थ्रेट्स दिए जा रहे हैं कि आग लगा देंगे, और काफ़ी हमारे बिजनेस लोग जो हैं दुबई शिफ्ट हो चुके हैं, अपनी फैमिली को शिफ्ट कर दिया है। इस बार जो मीटिंग हुई इसके अंदर ये था कि सबने इत्मीनान का इजहार किया और ये बताया कि सर लॉन ऑर्डर पोजिशन सही हो गई है, मगर अब एक दूसरी प्रॉब्लम ये हो रही है कि इंफ्रास्ट्रक्चर इस वक्त यहाँ पे कराची का बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया। आप हमसे ये कहते हैं कि जी आप फॉरिनर्स को बुलाएं और डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स लेके आएँ, हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ाएं। जब हम यहाँ पे फॉरेनर्स को बुलाते हैं, बायर्स को बुलाते हैं और उनको इंडस्ट्रियल एरिया में लेके जाते हैं, तो इतनी ज़्यादा हालात ख़राब हैं वहाँ के सड़कों की, इसकी और उसकी, कि वो एक अच्छा इंप्रेशन उनके ऊपर नहीं पड़ता। तो ज़रूरत इस बात की है कि अब इस चीज़ पर प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जी हालांकि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ये तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट की है, बट स्टिल मतलब आप लोगों की शिकायत है, मैं इंशाल्लाह इसको बहुत जल्दी दूर कर दूंगा। इसके अलावा जो सूरत हाल आई है, जो प्राइम मिनिस्टर की एक तो बड़ी अच्छी चीज़ यह है कि कम से कम उन्हें ये मौका मिलता है कि बिजनेस कम्युनिटी से वो इंटरेक्ट करते हैं, और न आधा घंटा एक घंटा सिर्फ फोटो सेशन नहीं होता बल्कि ढाई ढाई घंटे तक ये मीटिंग, और हर एक से फर्दन वो पूछते हैं कि जी आपकी सजेशन क्या है। इस बार भी मैंने भी जी उनको एक सजेशन पेश किया और ये था कि जी देखिए जब हमारे हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे, काफ़ी लोग यहाँ से अपना सरमाया लेके दुबई वगैरह मुंतकिल हो गए। अब मैं खुद फेडरेशन का वाइस प्रेसिडेंट हूँ, हमारे पास इस तरह की कॉल्स आ रही हैं कि हम वापस पाकिस्तान वापस आना चाहते हैं और अपना सरमाया भी साथ लेके आना चाहते हैं और यहाँ पे हम बिजनेस वगैरह भी करना चाहते हैं, क्योंकि गल्फ के हालात भी बहुत ख़राब हैं और फिर पाकिस्तान के अंदर भी दहशतगर्दी जो है वो बहुत हद तक दूर हो गई है। तो इसमें हमने प्राइम मिनिस्टर से रिक्वेस्ट की और काफ़ी और दूसरे भी जो बिजनेसमैन थे उन्होंने भी कहा कि सर इसको आपको सोचना चाहिए कि जनरल एमनेस्टी जो है वो डिक्लेयर की जाए कि अगर कोई आदमी भी बाहर से अपने फंड्स लेके आ रहा है तो उससे सोर्स नहीं पूछी जाएगी और ये कोई फ्रीज वगैरह भी नहीं कर दिए जाएंगे फ्यूचर के पास्ट की तरह जिससे पहले हुए थे, जिससे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जी ठीक है एक कमेटी फॉर्म करें गवर्नर साहब से कहा और वर्केबल है ये चीज़, मैं इसके ऊपर गौर करता हूँ और हमें पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह बहुत जल्द ये खुशखबरी कौम से मैं फर्दर एक जी हाँ मैं एक आपसे ये चीज़ पूछना चाहूँगा कि देखिए एक चीज़ होती है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, तो जो हम उर्दू में यहाँ पर कहते हैं कि लोहा गर्म है तो उस वक्त मारना चाहिए, तो अगर हम देखें बैन अल-अक़वामी हालात, अभी वज़ीर आज़म ने भी कल ही कहा है कि 52 ममालिक सीपैक का हिस्सा बनना चाहते हैं, तो इसका मतलब है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट आना यहाँ पर लाना चाहते हैं वो, तो ऐसी सिचुएशन में माशाल्लाह से आपका, आप तो अब इस साल नायब सदर बने हैं लेकिन काफ़ी तवील अरसे से आपकी, आपके बड़े भाई साहब की खिदमात तो तजारती शोबे में बहुत सारी रही हैं और बड़े कारनामे आप लोगों के हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो इसमें इस एनवायरनमेंट से किस तरह से आप चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हम कैश करें इस एनवायरनमेंट को और पाकिस्तान में बैरूनी सरमाकारी आए? हाँ जी बिल्कुल, क्योंकि कोई मुल्क भी विदाउट फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के नहीं चल सकता। एक जमाना था कि 7 से 8 बिलियन जो है फॉरेन इन्वेस्टमेंट आया करती थी, मगर वो गिर के लास्ट ईयर जो थी और उससे 0.5 बिलियन भी नहीं रही है। इसके अलावा भी प्राइम मिनिस्टर ने कहा, देखिए इस वक्त क्या हो रहा है कि पाकिस्तान इज मोस्ट अट्रैक्टिव कंट्री है फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए, क्योंकि जो रेट ऑफ रिटर्न है वो बहुत ज्यादा अच्छे हैं कंपेयर टू यूरोप, अमेरिका और दूसरे कंट्रीज। उसके बाद गल्फ के अंदर भी हालात बहुत ज्यादा खराब हो गए हैं। तीसरी सबसे बड़ी चीज ये हो रही है कि मुसलमानों को जो अब तंग करने का सिलसिला शुरू हुआ है अमेरिका वगैरह में, तो वो जो पैसे वाले पाकिस्तानी हैं वो सोच रहे हैं कि जी इस पर टाइम पे आप वो जाएं और अपना सरमाया लाएं और पाकिस्तान में लगाएं। तो ना सिर्फ कि डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हमें फॉरेनर्स की तरफ से हमें वो आया कि हमारे अपने भी जो पाकिस्तानी इस वक्त गल्फ के अंदर या अमेरिका वगैरह में है उनको भी हमें कोशिश करनी चाहिए कि अट्रैक्ट करें। ऑलरेडी स्टॉक एक्सचेंज में एक काफी बड़ा सरमाया जो है वो हुआ हुआ है। पहले ये हुआ करता है कि डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो करने आते थे, अगर कोई इंडस्ट्री लगाना चाहते थे तो हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर में मौजूद नहीं था और एनर्जी के भी क्राइसिस थे। हमारी खुद अपनी एनर्जी जो थी वो 60% पे चल रही थी और 40% हमारे इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती थी। अब ये हो गया है कि उन्होंने यकीन दिलाया प्राइम मिनिस्टर ने इंशाल्लाह
कि नेक्स्ट ईयर तक कोई लोड शेडिंग नहीं होगी, बल्कि हमारे पास वाफिर मिकदार के अंदर एनर्जी होगी और हम इस पोजीशन में होंगे कि उस एनर्जी को हम एक्सपोर्ट कर सकें। तो ये तमाम इंडिकेटर्स बहुत अच्छे हैं। और एक बात और भी बड़ी अच्छी हुई है कि प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा कि देखिए, इस वक्त हुकूमत की जो अच्छी पॉलिसीज हैं, जो अच्छे इंडिकेटर्स हैं, वो मैं और आप बात नहीं कर रहे हैं, बाहर के जो अखबारात, जो फॉरेन मीडिया है, वो भी पाकिस्तान को अप्रिशिएट कर रहा है। कुछ दिनों पहले एक खबर आई थी कि पाकिस्तान वो वाहिद कंट्री है जो इंशाल्लाह कुछ सालों बाद इंडिया से हम बहुत आगे निकल जाएंगे इंशाल्लाह, और हम दुनिया के तरक्की पजीर ममालिक में हमारा शुमार होगा, क्योंकि सीपेक एक ऐसा है जिससे 1% जीडीपी पे हमारा फर्क पड़ेगा। दूसरा, एक अच्छी चीज जो हो रही है, जो किसी भी कंट्री की बैकबोन होती है, उसकी मिडिल क्लास होती है। कुछ दिनों पहले एक सर्वे सामने आया है जिसके अंदर पाकिस्तान की मिडिल क्लास में बड़ा तेजी से इजाफा हो रहा है, और उन्होंने किस तरीके से इसको जनाब जो रिसर्च की वो ये की कि पाकिस्तान वो मुल्क है जहां इस वक्त सबसे ज्यादा गाड़ियां खरीदी जा रही हैं, फ्रिजेस खरीदे जा रहे हैं, एसी खरीदे जा रहे हैं, ये मिडिल क्लास होती है जो इसको अफोर्ड करती है। और ये फिगर्स मैं आपको नहीं कन्विंस कर रहा हूँ, ये आपको फिगर्स मौजूद हैं इस वक्त। बिल्कुल, तमाम इंडिकेटर्स बहुत अच्छे हैं इंशाल्लाह। सिर्फ एक प्रॉब्लम हमें आ रही है अथर साहब, और वो प्रॉब्लम हमारी सिर्फ आ रही है कि हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो थोड़ी सी गिर रही हैं, मगर उस पर भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक पैकेज वगैरह अनाउंस किया है। और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि बहुत जल्द आप देखेंगे कि हमारा जो 25 बिलियन का एक टारगेट हुआ करता था जो हम अचीव करते थे, वो हम अचीव कर लेंगे। ये इश्तियाक बेग साहब, ये वैल्यू एडिशन के सिलसिले में और ये ब्रांडिंग डेवलप करने के सिलसिले में बहसियत नायब सदर फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स, बहसियत ट्रेड लीडर, क्या आप समझते हैं कि आपकी जिम्मेदारी होनी चाहिए ये कि हम पाकिस्तान का कोई अपना ब्रांड डेवलप करें और पाकिस्तान की बरामदात बढ़ाने में हम कोई ऐसा किरदार अदा करें कि जो टेंजिबल रिजल्ट दे हमें? देखिए, आपने अच्छी बात की है कि वैल्यू एडिशन जो होती है, ये आज बांग्लादेश को देख लें कि उनकी एक आइटम की एक्सपोर्ट हमारी टोटल एक्सपोर्ट से ज्यादा है। क्या कर रहे हैं? वो वैल्यू एडिशन कर रहे हैं, जबकि बांग्लादेश जो है वो 1 kg की कपास जो है वो प्रोड्यूस नहीं करता। तो इस पे भी डिस्कस हुई है। और देखिए, मैं आपको एक चीज बताऊं कि इस वक्त हमारा लेबर जो है, क्योंकि यहाँ पे कुछ लोगों की रिजर्वेशन थी कि जी हम चाइना का एक सूबा बनने जा रहे हैं और चाइनीज बहुत आ जाएंगे, वर्कर्स आ जाएंगे, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसको भी डिस्पेल किया। उन्होंने कहा ये बात सच नहीं है, क्योंकि चाइना का जो वर्कर्स हैं उनकी सैलरी पाकिस्तान के लेबर से ज्यादा हो गई है। पाकिस्तान को वो यूज करना चाहते हैं एज ए वैल्यू एडिशन कंट्री, जहाँ पे वो अपना सामान लाएं, उसकी वैल्यू एडिशन करें और गवादर से उसको एक्सपोर्ट करें। गवादर के अंदर एक इंडस्ट्रियल जोन है जो चाइनीज के लिए दिया गया, वहां पे एक एक यूनिट जो है $1 बिलियन की, क्योंकि इस वक्त चाइना के लिए सबसे बड़ी जो परेशानी है वो ये है कि उनकी वेजेस उनकी जब ज्यादा हो रही है तो वो कह रहे हैं कि हम अपनी एक्सपोर्ट्स को वो नहीं करेंगे। अब वो ऐसे कंट्री तलाश कर रहे हैं जैसे बांग्लादेश है, श्रीलंका है और दूसरे छोटे छोटे कंट्रीज है जहाँ की वर्कर्स की सैलरी कम हो, ताकि वो वैल्यू एडिशन वहां पे उन कंट्री में जाके करें। और इस वक्त हर मुल्क के दरवाजे जो हैं वो चाइना के लिए खुले हुए हैं कि जी आप आए और हमारी इंडस्ट्री लगाएं। जब हर दूसरा मुल्क जो है चलते हैं इस खत्ते का, वो चाइना को अट्रैक्ट करना चाहता है, तो हम किस तरह मना कर सकते हैं उनको कि जी आए और हमारे यहाँ नहीं करें? तो इंशाल्लाह इस वक्त हमारी प्रॉब्लम ये नहीं है, हमारी ये हो रही है कि हम लोगों ने सीपेक तो बना दिया, गवादर बना दिया, मगर हमारा वर्कर, जैसे अभी आप अपने इंट्रो में भी कह रहे थे कि हमारे स्किल्ड वर्कर्स हमारे पास नहीं है, हमारे पास किलर्स तो बहुत ज्यादा फिर जाते हैं, बिल्कुल, मगर स्किल्ड वर्कर्स हमारे पास इस वक्त मौजूद नहीं है। जब ये इंडस्ट्रीज लगेंगे और वहाँ पे स्किल्ड लोगों की जरूरत होगी तो हमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी। अच्छा, हुकूमत को ये भी, मैं एक चीज और आपसे ये पूछना चाहूंगा कि अभी हमें बरामदात बढ़ाने के लिए हमारे पास एक चीज का बड़ा फुकदान नजर आता है, वो है नई मंडियों की तलाश। अब हम ये देख रहे हैं रोजाना की तादाद में 3-4 नई आप लोगों की बिजनेस काउंसिल्स बन रही हैं कि मुख्तलिफ मुल्कों के साथ पाकिस्तान के तजारती बिजनेस काउंसिल्स बन रही हैं, तो आप क्या टारगेट उनको दे रहे हैं और ये इवनली डिस्ट्रीब्यूशन हम किस तरह से चाहेंगे? इसलिए कि हमारी तजारत का 80% तो सिर्फ चंद मखसूस ममालिक के साथ होता है। आपने बहुत अच्छी बात कही है और मेरे दिल की बात कही है। उस दिन उस मीटिंग में भी एग्जैक्टली यही वर्ड्स यूज हुए थे कि हमारी प्रॉब्लम ये हो रही है कि दो कंट्रीज हैं, यूरोप अमेरिका, 60-70% जो है वहां पे जा रहा है। बिल्कुल, सेम प्रोडक्ट, हमें ना सिर्फ नई मंडियां तलाश करनी पड़ेंगी बल्कि नए प्रोडक्ट भी तलाश करना पड़ेगी। तो हमारी टोटल एक्सपोर्ट जो है वो जनाब गारमेंट्स के ऊपर है या क्या कहते हैं टेक्सटाइल पे है और चावल भेज दिए, दो चीजें। अफ्रीका एक कंट्री है जिसका मैं ऑनरी कौंसल जनरल भी हूँ, मोरक्को का। आप यकीन करें 1 बिलियन से ज्यादा आबादी का ये खत्ता है जो हमने बिल्कुल नेग्लेक्ट कर रखा है। जनाब इस वक्त तजारत कर रहे हैं, जबकि हमने तो उस दिन हमने ये कहा कि जी नई मंडियां तलाश की जाए, नए हमको क्या कहते हैं प्रोडक्ट भी हमको नए करने पड़ेंगे इस वक्त जी।
तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि अगर इस वक्त फेडरेशन ऑफ चैम्बर ऑफ कॉमर्स क्या कर रही है कि इस वक्त इन कंट्रीज के साथ जी हम अपने वफ्द भी लेके जा रहे हैं, उनके लोगों को भी इन्वाइट कर रहे हैं, पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट जो है वो डेवलप कर रहे हैं ताकि यहाँ पे तजारत के नए मौके जो है हमें हासिल। सर आप क्या समझते हैं जुलाई में जो फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स कैनेडा में अपना ये ट्रेड शो कर रहा है, आप क्या नतीजा देख रहे हैं इसका? देखिए एक चीज हमारी हुई है कि हम जो भी ट्रेड शो वगैरह करते हैं आप यकीन करें कि उसके अच्छे रिजल्ट्स निकल रहे हैं। देखिए ट्रेड शो में ये होता है कि अभी मैं हम मोरक्को में एक सिंगल कंट्री एग्जीबिशन करने जा रहे हैं, हम उन लोगों को ले जा रहे हैं कोई टॉप के 10-15 जो हैं, एक एक फील्ड की होंगे, एक राइस का होगा जी, एक सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स का होगा जी, एक खेल से एक होगा, एक टेक्सटाइल से एक होगा, एक फार्मास्यूटिकल से होगा। जब ये लोग अपने अपने स्टॉल वहां पे लगाते हैं और फिर हम इनकी 1-to-1 मीटिंग इनके लोगों से करवाते हैं, इंपोर्टर से करवाते हैं, तो उसके रिजल्ट देखिए कई जगहों पे ये होता है कि लोग परेशान हो जाते हैं जी। जब हर साल एक्सपो पाकिस्तान लगता है और कुछ डेलीगेशन आते हैं तो लोग कहते हैं कि हम तो समझते थे कि यार पाकिस्तान तो मतलब कोई सूडान टाइप की जगह है या सोमालिया टाइप का है, यहाँ तो आपकी इंडस्ट्री जब वो विजिट करते हैं तो परेशान हो जाते हैं। और कई जगह पे ये हो रही होती है कि वो हमारी चीजें महंगी खरीद रहते हैं क्योंकि वो यूरोप से होके उनके पास आती है और किसी और नाम से। सर इसी सिलसिले में एक सवाल आपसे और करूंगा इसी को आगे बढ़ाते हुए कि सर ये एग्जीबिशंस आप लोग जो कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे रिजल्ट निकल रहे हैं, नो डाउट, कोई इसमें दो राय नहीं है, लेकिन अगर हम देखें तो इसका फॉलोअप कितना जारी है? और इसलिए कि देखें पिछले साल आप लोगों ने की थी आलीशान पाकिस्तान इंडिया में की थी और रिकॉर्ड रश था उसका, बहुत कामयाब गई बियॉन्ड एनी डाउट के, ये बहुत कामयाब गई, लेकिन उसका कितना फॉलोअप रहा? फिर वो तो एकदम से झाग की तरह ऊपर आया और फिर नीचे बैठ गया। तो फिर ये नीचे ना बैठे, एक दफ़ा मोमेंटम गेन कर ले तो फिर वो मोमेंटम बरकरार क्यों नहीं रह रहा हमारा? आप देखिए सर साहब, इस बार जो क्यादत आई है फेडरेशन के अंदर वो बहुत अच्छी लोग आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। है कि मैं मेरे सदर जो हैं वो जुबैर तुफैल साहब हैं, उनके साथ मुझे काम कर रहा हूँ। हमारी क्यादत जो है ये वो लोग हैं जो कुछ करके दिखाना चाहते हैं जी बिल्कुल, और ऑलरेडी आप यकीन करें कि महसूस हो रही हैं चेंजेस। हम सब लगे हुए हैं, दिन रात हम लोग जो हैं इसके अंदर लगे हुए हैं और आप देखेंगे कि ये तमाम चीजें जो आज आपने डिस्कस की हैं फॉलोअप की, ये तमाम चीजें डिपार्टमेंट्स हैं फेडरेशन में, उनको लगा दिया गया इस चीज के ऊपर कि जी आपने ये चीजें करके देनी है और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको एक चेंज जो है वो नजर आएगी। बहुत बहुत शुक्रिया इश्तियाक बेग साहब आपका, बहुत शुक्रिया सर आपका। नाज़रीन हम आप गुफ्तगू सुन रहे थे जनाब इश्तियाक बेग साहब की, नायब सदर वफाक बनाए तजारत व सनत की। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त हुआ, आपसे गुजारिश है कि हमारे प्रोग्राम देखते रहिए, देखकर अपनी राय का इजहार करते रहिए और देखने के बाद जो है आप हमें अपनी राय से आगे करते रहिए, आपकी राय पर बेस करके हम अपने प्रोग्राम को बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ, आपसे इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।